तो दोस्तों एक और नए पर दोस्तों बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था दोस्त लोगों का कि अपना गोल्ड A 543 हो या ये वाला अपना किट 3116 S का CAV का। तो ये दोनों बोर्ड सेम होते हैं और इसमें ना इतना ज़्यादा कमेंट थे कि भाई मैं बना रहा हूँ तो मेरा नॉइस आ रहा है, नॉइस आ रहा है, मतलब ब्लूटूथ किट लगने के बाद नॉइस आ रहा है। तो वो नॉइस हटेगा कैसे, हमिंग टाइप का ची या अगर अलग टाइप का जो इरिटेट करे अपने को, वो नॉइस हमिंग कैसे हटेगा। तो इस वीडियो में पूरा बने रहे तो मैं बता दूंगा। इस वीडियो देखने के बाद आपको दूसरा वीडियो देखना नहीं पड़ेगा कि आपका हमिंग आ रहा है बोल के। वीडियो अच्छा लगेगा लाइक जरूर कर देना, डिसलाइक कर देना, वो आपके ऊपर है। देखिए दोस्तों, सबसे पहले हम लोगों ना क्या लेना है। सबसे पहले हम लोग को जुगाड़ करना है। 7805 लगाया, चलिए ठीक है। उसके बाद क्या है, एक जीना डायोड लगा सकते हैं, नहीं तो जीना डायोड तो लगाना पड़ेगा, तब आपका थोड़ा सा जो वोल्टेज है ना एक एक्यूरेट होगा तो अच्छा रहेगा। वो कर सकते हैं। और एक चीज़ क्या करना पड़ेगा, आप लोग कैपेसिटर खोजना पड़ेगा। कितना यूएफ का देखिए, आपको नहीं मिल रहा है ना, तो नहीं मिल रहा है तो आपको कितना लेना है, ये देख सकते हैं 35 से 25 वोल्ट लेना है 1000 रुपये, 35 से 25 के बीच में। ठीक है, नहीं मिल रहा है तो, और मिल रहा है तो कितना लेना है परफेक्ट मैं बता रहा हूँ। यहाँ पास आप लोग देख सकते हैं 10 वोल्ट लिखा है, 470 रुपये। तो ये ऐसा दो ठो खोजना है आपको। 10 वोल्ट में मिल रहा है ना, तो आपको 470 पर दो कैपेसिटर यूज़ करना है। नहीं तो ये वाला एक एक ही कैपेसिटर यूज़ करना है आप लोगों को। सबसे पहले ये खोजना है। उसके बाद आप लोगों को ये कनेक्शन करना है। आप लोग देख सकते हो कैसे कनेक्शन किया हो। ये जो ग्राउंड रहता है आप लोग देखेंगे तो एल ग्राउंड आर, और इसके बाद एंटीना रहता है। जितने सारे बोर्ड लेंगे ये अपना वायर कंपनी का, तो इसमें भी देखिए लिखा हुआ है एल ग्राउंड आर एंटीना। तो अपने को ग्राउंड से, एक ग्राउंड से ये ग्राउंड हो गया, यहाँ से ये बॉडी में टच मारना है। यहाँ पास कहीं पास मार सकते हैं, यहाँ मार सकते हैं, या आपका जो ब्लूटूथ का ये माइनस ग्राउंड दिख रहा है, यहाँ से वायर लगा के यहाँ लगाना है। फिर भाई लोगों का कमेंट रहेगा कि भाई पहले से इसमें जुड़ा रहता है ग्राउंड। नहीं भाई, ऐसा नहीं होता, इसका ग्राउंड अलग से डायरेक्ट आईसी से आता है। तो सबसे पहले यही कर लेना है आप लोगों को। कोई से भी काट रहा है आप ब्लूटूथ, जो भी ब्लूटूथ यूज़ करे आप लोग, छोटा रहे बड़ा रहे या बड़ा काट रहा है, सबसे पहले आप लोग को यहाँ से यहाँ ग्राउंड लगा लेना है। दो काम हो गया आप लोगों को, एक काम ये करना है। उसके बाद 7805 जहाँ पास, यहाँ पास ही लगा दो कैपेसिटर, कहीं लगाते नहीं बन रहा है आप लोगों को ना। यहाँ पास प्लस और माइनस करके दो वायर निकाल दो, यहाँ दो वायर में टच कर लो। ये जो ब्लैक वाला दिखता है आप लोगों को, ये ब्लैक वाला माइनस है, इधर साइड का प्लस है। तो ये माइनस कहाँ है, ग्राउंड में, ये ऐसे ग्राउंड में लग जाएगा, ये प्लस में लग जाएगा, ये ऐसे लग गया। तो इसमें ना आपको जो गाना आप लोग पोस्ट करते हैं, मतलब रोकते हैं, तो उसमें देखना ची करता था, ये 100% इसमें हटा देगा। 100% इसमें हट जाएगा इतना में। लेकिन एक टाइप का और हमिंग आता है, इस टाइप का हमिंग आता है। वो हमिंग कैसे हटेगा आप लोगों का मैं बता रहा हूँ आप लोगों को। उसके लिए कोई भी सप्लाई आप यूज़ करो, जैसे इसमें हम लोग 12 वोल्ट दिए, ये 12 वोल्ट से 7805 लगा के कैपेसिटर कुछ भी लगा लो। जब आप एडाप्टर यूज़ कर रहे हो ना, जैसे एडाप्टर यूज़ कर रहे हो, बैटरी का नहीं बात कर रहा हूँ ना, एडाप्टर या ट्रांसफार्मर यूज़ कर रहे हो आप लोग, तो यहीं से सप्लाई आप दे के बना रहे हो 7805 से, तो हमिंग आना वो वाला आएगा। लेकिन चू चू जो कर रहा था ना, इसमें आपका जो मैं बताया हूँ वैसा करेंगे, आपका 100% हट जाएगा। लेकिन अब वो वाला हमिंग को हटाना है, जैसे ट्रांसफार्मर से चला रहे या आप एडाप्टर से चला रहे, तो वो हमिंग को हटाने के लिए आप एक ही चीज़ कर सकते हो दोस्तों, उसके सिवा और कुछ भी नहीं है। एक मोबाइल का चार्जर लेना, 1 से 2 एम्पियर कम से कम रहना चाहिए। 500 मिली एम्पियर मत लेना, याद रखना उसमें काम अच्छे से नहीं करता है। यहाँ 1 से 2 एम्पियर रहने चाहिए। 2 एम्पियर का बहुत ही अच्छा है, 2 एम्पियर का रहे तो। 2 एम्पियर का क्या करेंगे आप लोग, ये कनेक्शन करना ही है आपको। जो मैं ये किया हूँ ना कनेक्शन, ये कनेक्शन करना ही है। उसके बाद जो आप मोबाइल का एडाप्टर है उसका, इसमें 5 वोल्ट दो, अलग से इसका अलग 5 वोल्ट हो गया, इसका सप्लाई अलग हो गया। अब चला के देखो, उसके बाद नॉइस एक भी नहीं आएगा दोस्तों, मैं बता रहा हूँ एक भी। और ये कैपेसिटर फिर बोलेंगे लगाना है, नहीं। जब आप ये अडाप्टर लगा रहे हो तो आपको नहीं लगाना पड़ेगा, कोई भी कैपेसिटर खोजना भी नहीं पड़ेगा आपको, ये चीज़ याद रखना। लेकिन ये वाला कनेक्शन करना ही पड़ेगा। मैं इसीलिए करके रखा हूँ, जिसमें भी चला के दिखाता हूँ आप लोगों को ना, तो इसलिए इतना ही करके आप लोग देखो, आपका मैं बता रहा हूँ 100% जो भी नॉइस है ना हट जाएगा। और हट गया ना भाई, तो एक बार कमेंट जरूर करना, और नहीं हटा ना तो भी एक बार कमेंट करना।
उसके बाद एक रामबाण वाला मैं बताऊंगा, कैसे बताऊंगा, खुद पूरा वायरिंग साउंड टेस्ट के साथ कितना इंच का स्पीकर इसमें चल सकता है, पूरा मैं चला के दिखाऊंगा। तो कमेंट करो, नहीं हटता है ना तो मेरे को कमेंट करना, जो जो मैं बताया हूँ करके देखो, नहीं होता है तो मेरे को कमेंट करो। इसका फुल वीडियो मैं अलग से बनाऊंगा, सबका कनेक्शन करूंगा, नॉइस पहले लाऊंगा, नॉइस कैसे आता है उसको, नॉइस को दिखाऊंगा, और उसके बाद हटाते कैसे ये बताऊंगा। लेकिन इतने में आपका नॉइस हट जाएगा जितना मैं बताया हूँ। तो वीडियो अच्छा लगा होगा तो थोड़ा सा भी तो लाइक जरूर कर देना, और थोड़ा ज़्यादा अच्छा लगा हो तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करके जाना, अलग अलग टाइप का वीडियो आने वाला है इस चैनल में आपको लिए। तो चलिए दोस्तों, नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं, आपके दिन बहुत बहुत शुभ रहे।